લક્ષ્મી વિલાસ પેલેસ એટલે સમૃદ્ધિનો આવાસ. એક એવું પેલેસ જે તાંજોરના મહારાણી લક્ષ્મીબાઈના નામનું પ્રતીક પણ છે, જેઓ પછીથી ચિમનાબાઈ તરીકે ઓળખાયા. લક્ષ્મી વિલાસ પેલેસના બાંધકામની શરૂઆત થઈ 1878માં અને તે પૂર્ણ થયું 1890માં. તે સમયે રૂપિયા 30 લાખમાં બંધાયેલો આ મહેલ તે સમયનો સૌથી કિંમતી મહેલ હતો. વડોદરામાં નવીન બાંધવામાં આવનારી ઇમારતો સર્વમાન્ય હિન્દુ પદ્ધતિની જ હોવી જોઈએ તે સંબંધી બે મત નહોતા. સ્વાભિમાની રાજા સર ટી માધવરાવ તથા તેમનો મિત્રવર્ગ પૌરત્સ્ય સ્થાપત્યને ચાહનારો હોવાથી પૌરત્સ્ય સ્થાપત્યનું સંરક્ષણ તથા પુનરોદ્ધારનું કામ કરવાનો યશ તે સમય પૂરતો અંશભાગ તેઓને તથા પૂર્ણાંશ મહારાજા સયાજીરાવ ગાયકવાડ સાહેબને આપવો ઘટે છે. આ મહેલના બાંધકામોમાં જૂના કારીગરોનું કૌશલ્ય નજરે પડે છે. તે સમયે આવા તથા બીજા સ્વાભિમાનપૂર્ણ રાજનેતાઓનું જૂના શિલ્પશાસ્ત્રને પ્રોત્સાહન મળવાથી જ પૌરસ્ય સંસ્કૃતિ ટકી રહેવા પામી. સૌકામાં પૌરસ્ય પદ્ધતિ ઉપર બાંધેલી આવડી મોટી ઇમારત કોઈ પણ સ્થળે નથી અને એટલે જ તેની મહત્તા ઘણી છે. પેલેસ તરફ જતા થોડે જ દૂરથી તરત નજરે પડે છે 200 ફૂટનો ઊંચો એક ટાવર, જે યુરોપિયન લાક્ષણિકતા છે. તેમાં બાંધવામાં આવેલ ઝરૂખા અને કમાનોના કારણે તેની ભારતીય આવૃત્તિ નજરે પડે છે. બરોડા સ્ટેટ, અપને જો બરોડા સ્ટેટ એ પ્રિન્સલી સ્ટેટ રહા બ્રિટિશ કોલોનિયલ રૂલ કે અંદર, ઓર મહારાજા સયાજીરાવ III ઇઝ બિલીવ ટુ બી વન ઓફ ધ વિશનરી રૂલર બિફોર ઇન્ડિપેન્ડન્ટ ઇન્ડિયા. એન્ડ હમ ફોર્ચ્યુનેટ હૈ હમારે પાસ એસા એક મહારાજા થા ઓર ઇતના બડા સા પેલેસ ઉન્હોને બનાયા જો લક્ષ્મી વિલાસ પેલેસ કે નામ પે. और लक्ष्मी विलास पैलेस जो है इट इज़ वन ऑफ द स्प्लेंडरस बिल्डिंग आर्किटेक्चर एज फार एज पैलेसेस आर कंसर्न. ये इसलिए भी है कि
ब्रिटिश रूल के टाइम ऐसा एक माहौल रहा जहाँ पे जितने भी प्रिंसली स्टेट रूलर्स थे उनको अपने आप को ब्रिटिश के इक्वल में प्रूफ करने के लिए, अपने सोवरेनिटी को प्रूफ करने के लिए हर तरीके से जो भी कुछ तरीका अपना सकता है वो कोशिश करते थे. उसमें बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स लाइक पैलेसेस, कोर्ट्स, अदर बिल्डिंग्स वॉज, यही भी एक जुड़ते रहा उसके साथ में मेन फीचर रहा. सो हम जब लक्ष्मी विलास पैलेस को देखते हैं, लक्ष्मी विलास पैलेस इतना मोन्यूमेंटल है, इतना बड़ा है और इतना आर्किटेक्चरली इतनी मार्वलस स्ट्रक्चर बनाया गया है जो इंटरनेशनल स्ट्रक्चर्स जो है वर्ल्ड हेरिटेज स्ट्रक्चर्स के साथ भी कॉम्पीट कर सकते हैं, बट एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है. सो अगर आप देखा जाएगा साइज़ के हिसाब से बात करेंगे तो बकिंगहम पैलेस से कंपैरिजन में 4 times बड़ा है हमारी पैलेस. ચાર ફળિયા એટલે કે કોર્ટયાર્ડ, એક ટાવર, વરસાડ એટલે કે કોરિડોર, શ્યુટ અને કેટલાક સુશોભિત ખંડો. લક્ષ્મી વિલાસ પેલેસ ઇન્ડો સાર્સનિક સ્ટાઇલમાં બાંધવામાં આવેલું છે, જે સ્થાપત્ય કલા અને પ્રતીક ચિહ્નનો એક ગજબનો સમન્વય ધરાવે છે. ભારત અને યુરોપના અનેક કૌશલ્યોના દર્શન કરાવતો આ પેલેસ હિન્દુ, ગોથિક અને ઇસ્લામિક સ્થાપત્ય કલાનો સુમેળ છે. जिस तरह से ब्रिटिश साम्राज्य का स्थापन भारत में हुआ और इसकी डायरेक्ट इम्पैक्ट भारत का जो आर्किटेक्ट, आर्ट सब जगह पर होती है. साम्राज्यवाद और व्यवस्थाएँ दोनों का एक तरीके से एक बहुत बड़ा एक संबंध होता है. आप जानते होंगे कि इस्लामिक इन्वेजन के बाद जो भारत में जो पूरा का पूरा बिल्डिंग्स आर्किटेक्ट शुरू हुआ उसको इंडो इस्लामिक स्ट्रक्चर्स कहा जाता है. अगर आप दिल्ली में जाएंगे तो जितने भी सारी बिल्डिंग से बनी हुई है, चाहे वो मकबरे हो चाहे वो पैलेसेस हो, उसके अंदर आपको इस्लो इंडोर इस्लाम दोनों विचारधाराओं का एक तरीके से एक मिक्सड जो स्ट्रक्चर था वो आपको देखने को मिलेगा. हमेशा इम्पीरियल रूल आपको डोमिनेट करता है. इम्पीरियल रूल आपके जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है उसके अंदर कुछ ना कुछ वेराइटी लाता है जिससे वो एस्टैब्लिश कर सके कि वो इस देश का मालिक है. मुगल के टाइम में भी उसी प्रकार का आर्किटेक्ट चला जिसमें दोनों जो संस्कृति थी, भारतीय संस्कृति और हिंद मुस्लिम संस्कृति, उसका दोनों का रिफ्लेक्शन आपको मिलता है. ब्रिटिश सिस्टम यहाँ आने के बाद उन्होंने वही प्रस्थापित करना शुरू कर दिया और एक तरीके से एक नई इंडो सार्सनिक आर्किटेक्चरल सिस्टम शुरू हुई. आप देखेंगे कि 1770 से लेकर जो जो बिल्डिंग बनाई गई, जो जो पैलेसेस बनाई गई, उसमें आपको वो रिफ्लेक्ट होता है. ભારતના દેશી રજવાડા તે સમયે અંગ્રેજ અમલદારોની સામે પોતાનો રૂતબો પણ એટલો જ જાળવી રાખતા. One day, very shortly, I shall come and see you at your ordinary routine. I'll be amongst you. I may be a darn nuisance because I have an inquisitive nature. I may ask you too many questions.
The only thing I'll tell you that Baroda in India, this real portion that matters, you may have read in papers all sort of nonsense. That's not the real India. Real India, your brothers in arms. 2 millions of them have volunteered and they will readily die for the same cause as yourself. God bless you and hope you will bring forth that day very soon. And when that day comes, I hope I shall hear that it is this squadron and this squadron alone was at the head and the major work was done by it. And I'm sure you'll do it. Good luck. अब हम सोचेंगे महाराजा और रानी और कुछ लोगों के लिए इतना बड़ा पैलेस क्यों बने. मैंने जैसे बताया कि एक आइडेंटिटी, एक काइंड ऑफ यू नो सोवरनिटी हमारी स्ट्रक्चर से, क्योंकि स्ट्रक्चर सिंबलाइज कर रहे उस चीज़ को, आपका पावर को, आपकी होल्ड को, आपकी पॉपुलैरिटी को, आपका इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग को. तो महाराजा बहुत ट्रैवल करते थे, उन्होंने यूरोपियन कंट्री में बहुत ही ट्रैवल बार ट्रैवल किए, वहाँ से बहुत सारे कलेक्शंस उन्होंने लाया भी इंडिया में. अगर आप देखें तो बड़ौदा म्यूजियम में इजिप्शियन कलेक्शन है जो अपनी प्रजा के हित में उन्होंने लाया है और डिस्प्ले किया है ताकि प्रजा जाके इजिप्शियन मम्मीज़ कैसे होते वो देख सकते हैं. मैं इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बड़ौदा महाराजा जो सयाजीराव का जो विजन था वो इतना इम्पैक्टफुल रहा, तो वो उनकी हर स्ट्रक्चर में दिखता है. उन्होंने बड़ौदा कॉलेज बना है जो अभी आर्ट्स फैकल्टी है, उसमें भी इतनी सारी इन्फ्लुएंशियल एलिमेंट्स आपको देखने को मिलेगा आर्किटेक्चर में. सो आर्किटेक्चरल फीचर्स के बारे में हम लक्ष्मी विलास पैलेस के बारे में सोचेंगे या समझने का कोशिश करेंगे. हमें ये देखना होगा उस टाइम जो कॉलोनियल रूल है, जो कॉलोनियल रूल का इन्फ्लुएंस जो रहा. एंड हर सोवरेन प्रिंस ये चाहता था कि ब्रिटिश आर्किटेक्ट से अपने पैलेस बनवाए और यू नो ब्रिटिशर्स को यू नो दिखाए, देखो तुम्हारे पास है, हम भी उतने ही उससे भी बढ़िया तरीके से बना के रह सकते हैं. ये एक मोटो रहा. खोलापुर अने दरभंगाना महल बांधनार मेजर मंट ने लक्ष्मी विलास पैलेस बांधवानु काम सौंपवामां आव्युं, जेमणे आ पैलेसना प्लांस अने ड्रॉइंग्स तैयार कर्या. आ दरमियान ज मेजर मंटनु अवसान थयुं अने तेथी अन्य एक ब्रिटिश आर्किटेक्ट रॉबर्ट फेलो चिस्लॉम ने जवाबदारी सौंपवामां आवी, जेमणे आ महलनुं कार्य पूर्ण कर्युं. राजमहलनું કામ પૂરું કરવામાં પૂરા 12 વર્ષ લાગ્યા. મહારાજા સાહેબ ઈસવીસન 1891 માં આ રાજમહેલમાં પહેલી વાર રહેવા ગયા. સબસે ઇન્ટરેસ્ટિંગ ચીજ યે હે કે નામ જો રખા હે લક્ષ્મી વિલાસ પેલેસ, લક્ષ્મી કા જો વિલાસ હો, જહાં બે પ્રોસ્પરિટી હો, વેલ્થ હો, સો द नाम में भी महाराजा ने इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करने का कोशिश किया कि यू नो हम वेल्दी है, हम यू नो लक्ष्मी को विलास करते हैं अपने जो रेसिडेंस जहाँ पे है वहाँ पे. और ये भी मेरे को कभी कभी दिमाग में आता है, ये हो सकता है जहाँ पे यू नो राजा और महाराजाओं को जो व्यूज रहा. और लक्ष्मी भाई जो है महाराजा सयाजीराव का फर्स्ट वाइफ रहा और उनका नाम लक्ष्मी भाई, और बाद में उनका नाम जमुना भाई में कन्वर्ट किए इन्होंने. बट जब हम उनकी बात करते हैं तो हो सकता है कि लक्ष्मी भाई के नाम पे भी उन्होंने लक्ष्मी विलास का नाम चूज़ किया गया है. ये एक मेरा ओपिनियन है. 19वीं शताब्दी मकान निर्माण की शैली में पुनरोत्थान नो समय गणाय छे, જે દરમિયાન રોમન અને ગોથિક ક્લાસિક સ્ટાઇલનો યુરોપમાં ટ્રેન્ડ શરૂ થયો. તે સમયગાળા દરમિયાન ભારતમાં બંધાયેલા મહેલોમાં પણ યુરોપિયન લાક્ષણિકતાઓ અને ભારતના સ્થાનિક તત્વોનું સંમિશ્રણ જોવા મળતું. આ રીતે ક્લાસિક અને મૂળ સ્થાનીય ખાસિયતનું સંયોજન આ મહેલોની ઓળખ બની. ભારતમાં અંગ્રેજ શાસને ઇસ્લામિક શાસનો પર પ્રભુત્વ ભલે મેળવી લીધું હતું, પરંતુ સ્થાપત્ય શૈલીમાં નવીનતા, ગોથિક
અને હિન્દના તત્વોમાં ઇસ્લામિક ખાસિયતોના સુમેળ થકી જ શક્ય બનતી, જે ઇન્ડો શાસનિક સ્ટાઇલ તરીકે ઓળખાય છે. આ રાજમહેલમાં બાહ્યાંગો પથ્થરના છે. અગ્રભાગ ઉત્તર અને પશ્ચિમ દિશા તરફ હોવાથી તે ભાગ કળાથી અલંકૃત કરવામાં આવ્યો છે. આ રાજમહેલની બાંધણી ઉત્તર હિન્દુસ્તાનના શિલ્પશાસ્ત્ર અનુસાર કરેલી છે. પ્રખ્યાત શિલ્પશાસ્ત્રજ્ઞ અને લેખક સર જેમ્સ ફર્ગ્યુસન આ પદ્ધતિને આર્ય ભારતી એટલે કે ઇન્ડો આર્યન સંપ્રદાય કહે છે, અને રાજમહેલ જોનારાઓમાંના ઘણા ખરા લોકોનું પણ એવું જ કહેવું છે. અગર ઇસ પૂરે મહેલ કે બારે મેં આપ મેં જાણકારી દૂંગા તો સિર્ફ યે ઇન્ડોર શાસનિક આર્કિટેક્ચર કા એક રિફ્લેક્શન નહીં હૈ, લેકિન જો રાજા કે મન મેં થા સયાજીરાવ થર્ડ ને જબ ઉસકો બનાયા તબ ઉસકો બતાના થા કે વો ભારત વો એક વડોદરા કે એક સૌર્ગિન રૂલર હૈ, ઇસલિયે ઇસ બિલ્ડિંગ કો બહોત બડી બનાને કી કોશિશ કી. મુજે લગતા હૈ કે સંપૂર્ણ એશિયા ખંડ, નોટ ઓનલી પર્ટિક્યુલરલી ઇન ભારત, આ પૂરા જો બ્રિટિશ સામ્રાજ્ય થા ઉસકી યે સબસે બડા પેલેસિસ હૈ. મહેલ મુખ્યત્વે ત્રણ ભાગમાં વહેંચાયેલો છે. જાહેર જનતા જઈ શકે તે ભાગ, મહારાજાની રહેવાની જગ્યા અને કુટુંબના અન્ય સભ્યોને રહેવાની જગ્યા. મહેલનો સૌથી અગત્યનો ભાગ હોય તો તે છે દરબાર હોલ. अब हम पब्लिक एरिया को बात करेंगे बिकॉज दैट्स द मोस्ट डोमिनेंट एरिया वेयर पब्लिक वुड गो एंड यू नो मीट राजा, और राजा का दरबार होता रहा तो जो है दरबार हॉल. अब दरबार हॉल की फीचर्स हम देखेंगे, उसमें ऐसा है कि दरबार हॉल का फ्लोर जो है वो वेनेशियन मोसाइक है, और उसकी रूफ जो है वो अरेबेस्क्यू लैकर वर्क जिसको कहते हैं, जिसमें वुड में लैकर वर्क काम किया, अरेबेस्क्यू स्टाइल में किया हुआ है, विच इज़ अ यूरोपियन एलिमेंट. सो रूफ देखो या फ्लोर देखो, यूरोपियन फीचर्स आपको दिख जाता है. और आप विंडो, स्टेन ग्लास विंडोज़ है, जो स्टेन ग्लास है वो भी एक यूरोपियन फीचर है, जहाँ कलरफुल स्टेन ग्लासेस को कॉम्बिनेशन में बना के उसको पूरी एक थीम को डिपिक्ट कर रहा है. सो अगर यूरोपियन स्ट्रक्चर्स आप देखेंगे, वहाँ जीसस क्राइस्ट एंड मेरी हो, या उसी प्रकार के यूरोपियन डिपिक्शन आपको देखने मिलेगा. लेकिन अपने लक्ष्मी विलास पैलेस की जो विंडो है, जो स्टेन ग्लास विंडोज में आपको राम, सीता, लक्ष्मण और पूरी फैमिली आपको दिखने मिलेगा, यानी और कुछ में आपको गणपति दिखेंगे. सो इट्स लाइक हिंदू एलिमेंट्स, जहाँ पे फीचर्स जो है हमें जो है हमारी जो माइथोलॉजी है, हमारी जो कल्चर है, हमारी जो बिलीफ सिस्टम है, हमारे जो ट्रेडिशन है, उसको हमारी आर्ट के थ्रू दो एलिमेंट जो है, स्टेन ग्लास की जो फीचर है वो यूरोपियन रहा, लेकिन हम अपनी थीम को उसमें दिखाए तो परफेक्ट ब्लेंडिंग, जहां वे यूरोपियन क्राफ्ट एंड आर्ट ब्लेंडेड विथ इंडियन थीम, जो जिसको हम एकदम पावरफुली दर्शाया गया है. सो जो महाराजा का जो विजन जो हम बात करते हैं, उनको ये प्रजा को भी देखने मिलता है, देखो यूरोपियन कलर ग्लास स्टेन ग्लास कैसे दिखता है, लेकिन देखते हो तो आप देख रहे हो गणपति को, आप देख रहे हो राम सीता को. सो इट्स अ वंडरफुल फीलिंग व्हेन यू गो देयर. दरबार हॉल जेनो द्वार मंडप महल ना सौथी उत्तरीय छेड़े आवेलो छे, जेनी ऊंचाई 48 फुट, लंबाई 92 फुट અને પહોળાઈ 54 ફૂટ છે. તેની ફર્શ વેનિસ મોઝેકથી શોભિત છે. છત પર લટકાવેલા બેલ્જિયમ ઝુમ્મરો આગંતુકોને આકર્ષિત કરે છે. છત પર કરવામાં આવેલું અરબી લેકર વર્ક તેની ભવ્યતામાં ઉમેરો કરે છે. इसकी हाइट जो देखे देंगे, मोर देन 48 फीट हाइट वाला जो दरबार हॉल है, जिसमें
बेल्जियम ग्लास का जो है शैंडलियर्स है, ह्यूज शैंडलिंग शैंडलियर्स, द लैम्प्स विच इज़ हैंगिंग रो में इक्वैक्सियल डिस्टेंस में उन्होंने अरेंज किए हुए हैं ह्यूज बेल्जियम शैंडलियर्स। सो लाइट के हिसाब से देखा जाएगा तो वंडरफुली डन। वो लाइट के जो इफेक्ट रूफ के जाते हैं, जो लैकर वर्क है कलर्ड एंड देन गोल्ड वर्क, तो दैट इट्सेल्फ गिव्स अ रिफ्लेक्टिव इफेक्ट एंड एम्बियंस इनसाइड। सो लाइट, रूफ प्लस नीचे का फ्लोर, द होल थिंग इज सो मच एस्थेटिकली अरेंज्ड आर्किटेक्चरल फीचर। सो महाराजा ने जो अपनी प्रजा जो अंदर आते हैं उनको इतनी अच्छी शायद फीलिंग दिए होंगे, जो भी उस जमाने में उसके अंदर जाके उनको उनकी दरबार अटेंड किए जो किए होंगे, इट वॉज बीन पॉसिबली अ वंडरफुल फीलिंग फॉर दम जो प्रजा हुए। अभी अपने लोगों के लिए भी हम टूरिस्ट के नाम पे हम जा रहे हैं, टूरिस्ट के रूप में हम जा रहे हैं, तो हमारे लिए भी इट्स अ वंडरफुल रिट्रीट टू गेटिंग इनटू दरबार हॉल एंड हैविंग अ फीलिंग ऑफ इट। दरबार हॉल में प्रवेशता ज ध्यान खींचे छे अत्यंत बारीक नक्शीकाम थी समृद्ध बालकनीओ, जहां बैसी ने राजवी परिवार नी महिला सभ्यो दरबार हॉल नी गतिविधियों निहाळी शके छे। आ बालकनीओ रोजवुड અને સેન્ડલવુડ માંથી બનાયેલી હોવાનું કહેવાય છે। દરબાર હોલમાં સ્ટેન્ડ ગ્લાસથી મઢેલી બારીઓ તૈયાર કરવાનું કામ લંડનના નિષ્ણાતોએ કર્યું છે, જેની શૈલીમાં યુરોપનો પ્રભાવ સ્પષ્ટપણે જોવા મળે છે। બારીની પેનલ પર કરવામાં આવેલ સ્ટેન્ડ ગ્લાસના મુખ્ય સુશોભનમાં રામ, સીતા, લક્ષ્મણ, ભરત અને શત્રુઘ્નનું નિરૂપણ કરે છે, જેનાથી આ થીમમાં ભારતીયતાનું તત્વ છલકે છે। પશ્ચિમી સ્ટેન્ડ ગ્લાસ શૈલી અને કલા સાથેના આવા પ્રતીકોનું નિરૂપણ પૂર્વીય અને પશ્ચિમી કલા તત્વોનો સુભગ સમન્વય દર્શાવે છે। લંડનથી ખાસ બોલાવવામાં આવેલ નિષ્ણાતોએ સ્ટેન્ડ ગ્લાસની બારીઓ તૈયાર કરવાનું તેમજ દિવાલ અને મોલ્ડિંગ કરવાનું તથા દિવાલો અને છત પર ઢોળ ચડાવવાનું કામ કર્યું। વેનિશિયન મોઝેક ફ્લોર, બેલ્જિયમ સ્ટેન્ડ ગ્લાસની બારીઓ, ઇટાલિયન મોઝેક દિવાલો તેમજ પથ્થર અને લાકડામાં બારીક નકશીકામ યુક્ત સીડીઓ ધરાવતો આ ભવ્યાતિભવ્ય મહેલ અત્યાર સુધીનો સૌથી વિશાળ ખાનગી આવાસ છે। ये राजमहल अनेक प्रकार की गतिविधियों का केंद्र रहा है, अनेक प्रकार की गतिविधियों में मैं ये कहना चाहता हूँ कि वर्ष में कई दरबार यहाँ भरे जाते थे। सरदेसाई ने 5 प्रकार के दरबारों को विशेष रूप से अपनी पुस्तक में चर्चा की है। उसके बाद भी विशिष्ट अवसरों पर भी यहाँ दरबार भरे जाते थे और उन विशिष्ट अवसरों के दरबार में लोगों को सम्मानित किया जाता था। जैसे 1930 में एक यंदे पत्रकार थे यहाँ, बड़ौदा वत्सल और सयाजी विजय वगैरह जो पत्र थे वो यंदे ही उसमें उसके एडिटर थे और उन्हीं की प्रेरणा से वो पत्र शुरू हुए थे। बाद में यहाँ से छोड़ के बम्बई चले गए थे, वो एक अलग बात है, परंतु यंदे का सम्मान 1930 में महाराजा ने यहाँ किया, उनके योगदान में वो दरबार हाल में किया था। और यंदे के साथ एक सीवी वैद्य भी थे, और सीवी वैद्य इतिहासकार रहे हैं और मध्यकाल का इतिहास एक बड़ा अच्छा पठनीय ग्रंथ उन्होंने लिखा है। तो उनके कंट्रीब्यूशन को देखते हुए 1930 में उनको, और रविंद्रनाथ टैगोर उस समारोह में उपस्थित थे, क्या
तो ये एक बड़ी बात थी कि महाराजा साहित्यकारों का सम्मान करते थे क्या, और जो विभिन्न क्षेत्रों में लेखकों का सम्मान करते थे, जो भी सामाजिक सेवाओं में जो लोग लगे रहते थे उनका सम्मान करते थे, यहाँ बाढ़ आई थी उनका सम्मान ये राज दरबार में उन्होंने करते थे, विशिष्ट। दूसरी बात ये कि महाराजा ने, मैंने जैसा कहा कि समतावादी थे वो, कोई भेदभाव उन्होंने समाज में नहीं किया। तो रमजान और बकरीद इस अवसर पर भी वो दरबार भरते थे, परंतु समय निश्चित नहीं था उसका, वो अपने उनकी इच्छा के अनुसार जब भी काल समय मिलता था तब वो भरते थे, पर ये रमजान और बकरीद दोनों में से कोई एक अवसर पर वो अवश्य उसको करते थे। आ भव्य दरबार हॉल अनेक ऐतिहासिक घटनाओं नो साक्षी छे, जेमा सौथी नोंधनीय छे सरदार वल्लभ भाई पटेल नी मुलाकात। ज्यारे देश ना लोह पुरुषे महाराजा नी मुलाकात लईने वडोदरा ना रजवाड़ा ने अखंड भारत मा विलीन करवा माटे नी चर्चा करी हती। दरबार हॉल मा आ मुलाकात महाराजा प्रताप सिंह राव, महाराणी शांति देवी अने युवराज फतेह सिंह राव नी उपस्थिति मा 1949 मा थई हती। आ राजमहल मा दक्षिण भाग मा महाराजा रहे छे। आ भाग ना मध्य भाग मा फुवारा वाळो चौक छे। महाराजा ना भाग मा बे चौक अने बे मजलानी इमारत छे। तेने स्वतंत्र द्वार मंडप अने संगे मरमर नो दादरो छे। एक बाजू जता जमणा हाथ पर कामकाज करवानो ओरडो अने डाबी बाजुए एडीसी नी ओरडी तथा पैलेस ऑफिस वगैरे माटे ओरडाओ छे। ऊपर ने मजले जमणी तरफ दीवान खानु अने डाबी बाजुए दिवसना भागमा रहेवा माटे खास खानगी ओरडा छे। महाराजा साहेबना विभागनी दक्षिणे आवेला भागमा महाराणी साहेबनु निवासस्थान छे। ए विभागने पण स्वतंत्र द्वार मंडप छे तथा बीजी बद्धी सगवड महाराजा निवासस्थान प्रमाणे छे। महाराणी माटे स्वतंत्र दीवानखानु छे। लक्ष्मी विलास राजमहलनो ते चौथो मुख्य भाग छे। हम उसकी ओरिएंटेशन की बात करें तो इसकी ओरिएंटेशन जैसे एंट्री होते हैं वो हम ईस्ट से एंट्री करते हैं, गेट एंट्री गेट ईस्ट की तरफ फेसिंग है और पैलेस वेस्ट की तरफ फेसिंग है। और नॉर्थ साउथ ओरिएंटेशन में नॉर्थन सेक्शन में एरिया से जो पब्लिक एक्सेस कर सकते हैं। सो पूरी पैलेस को हम देखेंगे तो 3 सेक्शन में डिवाइड कर सकते हैं, जहाँ पब्लिक एक्सेसिबल एरियाज हैं और एरिया जो फॉर राजा और उनकी फैमिली और उनकी गेस्ट डिप्लोमैट्स उनकी इन्वाइटीज उनके लिए जो है एक्सेस करने का, और दूसरा स्ट्रिक्टली फॉर द फैमिली विच इज द जनाना एरिया। अनोखा वेनेशिय मोजेक मा अग्नि परीक्षा मा थी सीताजी पसार थया बाद राम अने सीता ने थयेला आनंद ने आबाद निरोपेलो छे। आ भव्य महल ना आकर्षण अने प्रभाव माथी कोई मुक्त न रही शके। ते आपणे तेनी आसपास त्याज रहेवा प्रेरे छे। जहां पे जो मेन राजा का एंट्री गेट है, जहाँ से राजा एक्सेस कर सकते हैं, अभी थोड़ी एरिया पब्लिक को भी एक्सेस करने दे रहे हैं, वहाँ से जहाँ आप एंटर करेंगे इवन द पोर्च, पोर्च इज सो मच मार्वलसली डन। और वहाँ भी आप देखेंगे नीचे का फ्लोर मोज़ेक्स, ऊपर का शैंडलियर हैंगिंग एंड द डबल स्टोरी बिल्डिंग वेयर दे हैव एन अपर फ्लोर विद वुडन यू नो बालकनी, और जो डेकोरेटिव पीसेस इन बिटवीन रखे हुए हैं वो भी दे आर वंडरफुल पीसेस। वहाँ इमेजेस है जहाँ पे बड़ा सा स्टोन वास है उसके ऊपर दिखाया गया है कुछ इमेजेस जो
ग्रीको फिगर्स है, जो मस्कुलर मेल फिगर्स है, जिसको चारों साइड से डेपिक करके फेलिची करके एक आर्टिस्ट है जिन्होंने बनाया हुआ है। सो बहुत सारे यूरोपियन स्कल्प्टर्स है जिसको महाराजा ने कमीशन करके इंडिया में लाए और उनसे काम करवाया, तो उन्होंने अलग अलग तरीके से ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स, मिक्स ब्रॉन्ज एंड स्टोन का डेकोरेटिव वासेस, बहुत सारे इमेजेस आपको पैलेस में देखने को मिलेंगे। अनेक विध स्थापत्य शैलियों ना सुभग समन्वयनी बारीक खासियतों प्रशंसा करवा प्रेरे छे। महल नो खूणे खूणो भव्यता ना तेज पुंज थी दीपी उठे छे। विशिष्ट प्रकार नु फर्नीचर, रंगबेरंगी स्टैंड ग्लास थी मड़ेली बारियो अने विंटेज इंटीरियर नो आ जीवंत दस्तावेज छे। महलની પરસાળના સ્તંભમાં ગોથિક સ્થાપત્યનો પ્રભાવ જોવા મળે છે, જે ગ્રીક સ્થાપત્યના કોરિન્થિયન સ્તંભની શૈલીના છે। આધાર વગરના સ્તંભ ગ્રીક સ્થાપત્યની ખાસિયત ધરાવે છે। અહીં એકાંથસ છોડના પાંદડાની ડિઝાઇન અને ફ્લ્યુટેડ શાફ્ટ ઉમેરી તેમાં રોમન શૈલીનું મિશ્રણ કરવામાં આવ્યું છે। આ સ્તંભોને રોમન એન્ટાસિસ એટલે કે રોમન ઉભાર રેખા કહેવાય છે। વરંડામાં ગોઠવવામાં આવેલા સ્તંભોને એકાંથસ કેપિટલ એન્ડ બેઝથી સુશોભિત કરવામાં આવ્યા છે, જે રોમન કોરિડોરમાંથી પસાર થતા હોવાની અનુભૂતિ કરાવે છે। લોંગ ઇલોંગેટેડ સ્ટ્રક્ચર હે ફ્રોમ નોર્થ ટુ સાઉથ, નોર્થ ટુ સાઉથ, સો લંબે આપ સ્ટ્રક્ચર દેખેંગે ઉસમે કાફી કોરિડોર્સ હે, वरांदा से जहाँ पे आपको लंबे लंबे में पिलर्स दिखेंगे, वो पिलर्स भी ऐसे बनाया गया है जिसमें फ्लोरल डिज़ाइन से ऊपर, और वो फ्लोरल डिज़ाइन आप देखेंगे उसको कहते हैं कि अकैंथस लीव्स। अकैंथस लीव्स आर द लीव्स, लीफ डिज़ाइन है जो रोमन, टिपिकल रोमन फीचर है वो, और वो लीव्स को बना के उसको कैपिटल बनाए, ऊपर कैपिटल है और नीचे बेस है, डबल इन्वर्टेड लीव्स का बेस और ऊपर आप कैपिटल देखेंगे, और बीच वाला पोर्शन में फ्लूटेड, यू नो इट्स अ फ्लूटेड डिज़ाइन। अब जो ये जो डिज़ाइन है जिसको बोलते हैं कोरिन्थियन पिलर इज द टिपिकल ग्रीको रोमन फीचर, और अबाकस जो ऊपर की अबाकस कैपिटल और नीचे का जो बेस है वो दोनों में लीफी डिज़ाइन, जो अकैंथस लीफ की डिज़ाइन दिया है, तो इट इज़ अ परफेक्ट शोकेजिंग अ टिपिकल रोमन स्ट्रक्चर, रोमन पिलर इन द वॉकवे वेयर यू आर वॉकिंग। आपको खुद को ऐसा फील करेंगे कि आप एक रोमन गैलरी में चल रहे हैं, यू नो पैलेस के अंदर आप चल रहे हैं, और एयर के लिए उसकी बाकी कन्वीनियंसी के लिए ये फीचर दिया गया है। और जो लोबी है आप देखेंगे इसकी हाइट बहुत हाइट है, उसके ऊपर भी डेकोरेशंस है, साइड्स में इवन यू नो डेकोरेटिव फीचर्स बनाया गया है उसमें, उसमें प्लास्टर वर्क भी है, लेकिन वो यूरोप सॉरी ग्रीक एलिमेंट्स जो फोलिएजेस है, अकैंथस फोलिएजेस से ही उसके डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। सो इवन द लोबीस दे आर वेरी नैरो, बट लोबीस भी एक फीलिंग देता है हमें कि इट इज़ द वन ऑफ द यू नो वंडरफुल स्प्लेंडर एज फार एज आर्किटेक्चर इज कंसर्न। गायकवाड़ वंशनु शस्त्रागार, જીન ઘર જીન તખ્ત, એટલે કે આ કાર્યભાર એ જ મારો આવાસ અને એ જ મારું સિંહાસન। ગાયકવાડ
गांधी एरिया के बारे में मुझे लगता है कि हमें और इन्फॉर्मेशन पब्लिकेशन से देखने की है, क्योंकि गांधी एरिया इज़ द प्लेस जहाँ पे महाराजा बैठते थे और ऊपर की फ्लोर पे उसका भी आप देखेंगे तो उनका गांधी का स्पेस है और उसमें उन्होंने ऊपर एक छतरी है, उसके ऊपर एक पीकॉक है, दैट इज़ द डेपिक्शन. सो नाउ द एरिया इज पॉसिबली आई थिंक इट इज एक्सेसिबल टू द पब्लिक. राजमहलना कंपाउंड में आवेलो बाग, पश्चिम तरफ आवेला विस्तीर्ण फुवाराओ तथा निम्नोद्धान, तेमा उछेरवामां आवेला सुंदर फूलझाड़ अने तेनी सामे देखातो राजमहल अत्यंत रमणीय लागे छे. ये पैलेस एक खुद एक इमारत, एक विटनेस रहा, एक उसको अपनी एक स्टोरी है. आप एक एक जगह को देखेंगे तो अपने को एक एक जगह हमें लगेगा वो अपनी स्टोरी कह रहे हैं हमसे. यू नो, सब चीज़ की एक अपनी अहमियत है. अगर आर्च हो, यू नो, बड़ा टावर हो या दरबार हॉल हो या गांधी एरिया हो. पूर्व के भूकंप जेवी कोई पण होना रच्छता आजे पण ते स्थापत्य कला नी अद्भुत अजायबी तरीके अडीखम उभो छे.